हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल फास्टेक वाटर प्यूरिफायर। और आज का ये वीडियो बहुत ही यूजफुल होने वाला है क्योंकि मैंने ये वीडियो बनाया है उन लोगों के लिए जो टेक्नीशियन है और जो बिगनर है या फिर जो घर पे ही अपना आरओ बनाने को ट्राई करते हैं। उन लोगों के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है कैसे आप शॉर्टकट तरीके से जो आपका कट ऑफ होता है, यानी कि आपकी मशीन अगर बंद हो जाती है चलते चलते, तो इसके अंदर एक फ्लोट होता है जो मशीन का स्विच पूरा कंट्रोल करता है। तो कैसे आप टेस्ट कर सकते हैं उस स्विच को, उसका शॉर्टकट के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। नॉर्मली जो नए टेक्नीशियंस होते हैं जिनको जानकारी नहीं होती है वो इस तरह से मशीन को ओपन करके ये फ्लोट को चेक करते हैं, जिसमें से स्विच की आवाज़ आने पे जजमेंट मिलता है कि हमारा स्विच चालू है कि नहीं चालू है। सो अगर आपको बिना मशीन खोले ही स्विच चेक करने मिल जाए तो ये ऑप्शन कैसा रहेगा मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। प्लीज़ बने रहिए मेरे साथ। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं, सिंपली आपको एक छोटा सा टेस्टर लेना है, या तो इस तरह का स्क्रूड्राइवर भी चल सकता है। और आपको मशीन ऑन करने के बाद, जैसा कि मैं ये स्क्रूड्राइवर डाल रहा हूँ, स्विच के नीचे एक छोटा सा बटन है, उसको आपको पुश करना रहेगा कुछ इस तरह से। जैसे ही आप उसको पुश करेंगे आप स्विच की आवाज़ सुन सकते हैं। पुश करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो रिस्पॉन्स करेगा, मशीन बंद हो जाएगी। मैं आपको डेमो के तौर पे ये मशीन ऑन करके दिखा देता हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं ये मशीन ऑन हो चुकी है और जैसे ही मैं इस स्विच को प्रेस करूंगा मशीन बंद हो जाती है। आप देख सकते हैं इस तरह से लाइट आपको दिखाई दे रही होगी। स्विच ऑन की और ये मैंने बटन प्रेस की तो ये बंद हो गया। सो काफी सिंपल तरीके से आप इसका स्विच टेस्ट कर सकते हैं बिना मशीन की टाकी खोले। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और या ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।